चावल डाले हैं तो नहीं खाओगी? नमकीन खाओगी बस? हाँ, सब नमकीन के इंतजार में बैठे हैं। ये खाओगी? ये अच्छा, चावल नहीं पसंद है। अच्छा रुको, डालते हैं। इतना जल्दी है खाने का, लो खाओ खाओ खाओ, अब चिल्लाओ मत, खाओ। चलो खाओ खाओ। बस हो गया, एक एक दाना ले ले भाग रही हो। एक एक दाना खाकर हो गया, पेट भर गया। आओ आओ, खा लो। तुम क्यों डर रही हो? आओ आओ, खा लो, डरो मत। ऐसे हो गया सबका, पेट भर गया। चलो जाओ।